तरबूज का रंग होगा लाल, मौसम्बी का रंग होगा लाल, अनार का रंग होगा ऊदा। बाबर तुम पागल हो क्या? तुम्हें सब गलत रंग बता दिए। मैं बताता हूं, तरबूज का रंग होगा हरा, मौसम्बी का रंग होगा ऊदा, अनार का रंग होगा पीला। अरे तुम दोनों पागल हो। दोस्तों तुम वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मैं सही बताता हूं, तरबूज का रंग होगा हरा, मौसम्बी का रंग होगा ऑरेंज और अनार का रंग होगा लाल।